दोस्तों अगर इंस्टाग्राम पर आपको कोई नोटिफिकेशन आ रहा है लेकिन नोटिफिकेशन आने पर आपको पता नहीं चलता है, नोटिफिकेशन का टोन नहीं बजता है, तो कैसे आप इसको ठीक करेंगे इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। हो सकता है गलती से आपके इंस्टाग्राम मैसेज नोटिफिकेशन का टोन बंद हो गया हो, तो इसको ठीक करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग में आइए। ये मेरा सैमसंग का फ़ोन है, सैमसंग गैलेक्सी M12। अभी मैं आपको दूसरे फ़ोन में भी ये सेटिंग करके दिखाऊंगा जो कि रेडमी का है। तो अभी यहाँ पर हम सैमसंग फ़ोन की सेटिंग में आ गए हैं। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, फिर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशंस का, इस पर आपको क्लिक करना है। नोटिफिकेशन में आने के बाद यहाँ ऊपर में आपको ऑप्शन मिलेगा ऐप नोटिफिकेशंस का, इस पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे ऐप्स आ जाएंगे। तो यहाँ से आप अपने इंस्टाग्राम ऐप को ढूंढ लीजिए, यहाँ पर इंस्टाग्राम आ चुका है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसा आप इंस्टाग्राम पर क्लिक करेंगे तो अब देखिए यहाँ पर इसका नोटिफिकेशन सेटिंग ओपन हो गया है। अब यहाँ देखिए ऊपर में दो ऑप्शन है, एक है अलाउ साउंड एंड वाइब्रेशन और दूसरा साइलेंट। तो अगर ये साइलेंट है तो यहाँ से आप इसको अलाउ कर दीजिए। अब जब भी इंस्टाग्राम के अंदर कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो तुरंत से उसका टोन बजेगा और आपको पता चल जाएगा कि कोई नोटिफिकेशन आया है। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आपके पास रेडमी का फ़ोन है, ओप्पो, वीवो या फिर MI का फ़ोन है तो इसमें सेटिंग कैसे करना है। तो इसमें भी आपको सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से ऑप्शन मिलेगा, यहाँ लिखा होगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार, तो इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर भी ये ऑप्शन आ जाएगा ऐप नोटिफिकेशंस का, इस पर क्लिक कीजिए। ऐप नोटिफिकेशन में आने के बाद यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे ऐप्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर इंस्टाग्राम आ रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। इंस्टाग्राम में आने के बाद यहाँ पर देखिए इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन सेटिंग ओपन हो गया है। अब यहाँ आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है साउंड और एक है वाइब्रेशन। तो अगर ये दोनों ऑप्शन बंद है तो यहाँ से आप इसको चालू कर दीजिए। अब जब भी आपके इंस्टाग्राम के अंदर कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो उसका टोन भी बजेगा और आपका फ़ोन वाइब्रेट भी करेगा। लेकिन अगर आप वाइब्रेशन नहीं चाहते हैं तो आप वाइब्रेशन को बंद कर सकते हैं, केवल साउंड वाला ऑप्शन चालू रखिएगा। तो इस प्रकार से आपके पास कोई से भी फ़ोन हो, रेडमी, ओप्पो, वीवो, सैमसंग, आप उसके अंदर इंस्टाग्राम नोटिफिकेशन टोन को चालू कर सकते हैं। आप लोग कमेंट करके बताइए कि आपका कौन सा कंपनी का फ़ोन है, आपका ये सेटिंग काम कर रहा है या नहीं।